अस्सलामुअलैकुम। होंडा CG 2021 मॉडल और होंडा CG 125 20 मॉडल, इनके मीटर्स तो सेम हैं, लेकिन इसमें कुछ फ़र्क है जो मैं आपको दिखाता हूँ। लेकिन इसके लिए स्टार्ट करते हैं मोटरसाइकिल को। ये होंडा CG 125 21 मॉडल है। इसकी मीटर में आप देखें तो ऊपर यहाँ पर ये सफ़ेद रंग की लाइट आ रही है, मतलब इस प्लेट की फिटिंग सही नहीं हुई है। जिस पर ये डिजिट वगैरह लिखे हुए हैं, इसकी जो फिटिंग है वो सही नहीं है। ऊपर ये सफ़ेद रंग की ये लाइट जो है ये नज़र आ रही है। अब 20 मॉडल स्टार्ट करके देखते हैं। ये 20 मॉडल है। अब आप इसमें खुद देखें कि जहाँ पर नंबर हैं ऊपर किनारे वगैरह सब बिल्कुल ठीक है। कहीं पर किसी किस्म की फिटिंग में कोई गलती नहीं है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये इससे कारकर्दगी और क्वालिटी का पता चलता है। चलें अब इनका साउंड सुन लेते हैं। पहले 21 मॉडल स्टार्ट करते हैं और इसका साउंड सुनते हैं। मोटरसाइकिल बिल्कुल नई है, 468 किलोमीटर चली है। इसको स्टार्ट करते हैं। अब 20 मॉडल स्टार्ट करते हैं।